पूरा लाउड अच्छी साउंड लाउड अच्छी ये छोटा वाला ये बड़ा वाला तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। एक्स साउंड प्लस 2 आउ ये ट्रिबिट साउंड गो दुईटा अमेजन रू ऑनलाइन रू परचेस करथिली आउ अनबॉक्सिंग करवा या भी अनबॉक्सिंग करवा देखा कार केमती साउंड आउ कौन केमती देख फीचर देख ये 24 आवर्स प्ले टाइम 2.15 वाट सब पर डबल स्पीकर देती दीपटे आउ 7 रेटिंग यहाँ हूँ पानी पानी पड़े भी पानी भितर पड़े भी किसी हेनी आप आराम से खोलिक बजे पारे यार प्राइस अच्छी प्राइस 799 8000 समथिंग अच्छे 7099 मो ऑनलाइन ऑफर थिला ऑफर परचेज करी मत पड़ता 4400 समथिंग आउ यार प्राइस थिला प्राइस पड़ला मत 2300 समथिंग पड़ता आउ ये रेट बढ़ जाइए यार यहाँ भी ये 16 वाट ये 16 वाट आउ यार डबल स्पीकर आउ सब ऊपर गोटे देती यार प्राइस अच्छी भी 3499 मत यहाँ पड़ता 2300 समथिंग ये प्राइस भी बढ़ जाइए अमेजन रे चलो अनबॉक्सिंग करवा अनबॉक्सिंग कलापर कौन कौन अच्छे भितर हम देखा। अच्छा हमको सिखा रिया है। प्रीमियम पैकेज राशि आउ देखिए आम ये साउंड गो ट्रिबिटर आउ यार देखिए अनबॉक्सिंग करिए कौन कौन से डिसाइड करिए। ये गोटे मैनुअल टाइप सी कोड आ किसी दिन बस से रखिद मेंशन देछि प्रीमियम पूरा हार्ड एबीएस प्लास्टिक एक्स साउंड गो देछि अब डीसी 5.5 वोल्टेज आउ ऑक्स केबल देखो ये देखो टाइप सी सपोर्ट आउ ये जॉक्स केबल ये लिखी मेंशन सब देछि सब मेड इन चाइना ये किंतु पूरा हेवी प्लास्टिक ये प्लस माइनस आउ ये हूँ ऑफर वॉल्यूम ये फोन आसले भी कथा पारे माइक देसी आ ये पूरा हार्ड ग्रिल देछि गोटा पूरा स्ट्रांग अच्छे पूरा ये हूँ ट्रिबिटर साउंड गोटा आ ये गोटे स्ट्राप गोटे देछि भल देछि साउंड तापर चेक कर देखा गोटे साइड करिया बर्तमान ट्रिबिट एक्स साउंड प्लस 2 24 आवर्स देखी 24 आवर्स तो जाऊनी मुझे चेक करी मैक्सिमम 3-4 घंटा 5 घंटा भितर ये बैटेरी से लास्टिंग कर फुल वॉल्यूम रे आ यदि कम हाफ कि 80 कि 70% दब तब से चली पारे शायद ये हूँ ट्रिबिटर बड़ साइजटा मानुअल पुस्तक आउ टाइप सी कोड आउ किसी नहीं टाइप सी कोड गोटे देखिए साइड करिया ये छोट ये बड़ साइज देखो केमती डिफरेंट ये देखिए 15 वाट स्पीकर आ यहाँ गोटे ऊपर गोटे लगी पछोट बैग भी रेडिएटर ग्रिल देछि गोटे ये भी साइड रे ऊपर गोटे लगी ये गोटे ऊपर आ इधर देछि इक्वलाइजर मोड आ ये बास मोड गोटे देछि
आउ तुम एक्स्ट्रा बास भी लगे चल पार। ये पूरा फुल ग्रिल पूरा स्ट्रंग। ये एबीएस प्लास्टिक। ये भी टाइप सी कॉर्ड सपोर्ट करछि। आउ ये देखो एटा जॉक्स केबल। एटा वाटर प्रूफ फुल। एटा ता केबल तो ये केबल टे भल दे सिस्टम। ये देखो तापर आम साउंड चेक करवा एटा केमती कौन साउंड आछि। साउंड सुन केमती कौन साउंड होछि। ओके ये गोटे टच रे जस्ट अलग अलग ये अलग ब्लूटूथ से पूरा चिपिकी धरले ऑन हो। ये किंतु गोटे टच रे ऑन हो जाए। टच रे ऑन हो भल ये साउंडटा शुणा। साउंड शुणी आपन को कहूँ। अरे कहना क्या चाहते हो? देखो गोटे गोटे टच रे अफ गोटे गोटे टच रे ऑन। 5, 4, 3, 2, 1. मोरना पुरवेलिया पिला सीन कला जान दुहे टिके हंसी संगे दिल भीतर प्यार दुश्मनी नेबू बेटा। बर्तन एटा तो चेक कले। बर्तन साउंड गोटा लगे ऑन है। ट्रिबिट साउंड को आसो। 5, 4, 3, 2. Look like it's hard to black pink. साइड साइड चल बट लाउड कम अच्छी कप बेसी समय बजल कॉपीराइट बाजार बहुत समय होना। तेरे सिवा तू ही बता क्या जिंदगी मेरी। साउंड तो शुणिले केमती कौन साउंड हो। अधिक टाइम बजले कॉपीराइट आसार बहुत समय होना। ये देखो ये बड़ साइज ये छोट साइज पूरा हार्ड मटेरियल दे पूरा हार्ड मटेरियल। मुझे बड़टा ये देती बैटेरी यार देती 4800 mAh। छोटार एटार दे 2400 mAh। ट्रिब्यूट वाला 4800 एटा दबा कथा कि 24000 लिखी ये बड़टार किंतु बड़टा से 24 घंटा जाऊनी। मैक्सिमम फुल वॉल्यूम बजेले 4 घंटा 5 घंटा जीव। अब कम वॉल्यूम से 7-8 घंटा भितर जीव अधिका जाऊनी। यहाँ मुझे चेक करनी ये भी से टाइप जाऊँ शायद। ये 4800 mAh लिखी किंतु जाऊ थाई पारे। ये अधिक समय जापे छोटा। ये अधिका बास अच्छी बास इक्वलाइजर ये सब यार आप अच्छे आप्रे आप कंट्रोल करेंगे। बेस साउंड ये लगे यार देखिए साउंडटा चेक करिया केमती को टाइप साउंड आस। देख बड़टा इक्वलाइजर ये देजी इक्वलाइजर ऑन करी केमती साउंड आस देखिए। मैं तो तेरे सपनों के रंग में ढला तेरी उंगली पकड़ के चला ममता के आंचल में पला उठ के रब से पहले मैं तेरा नाम लूं। साउंड पूरा मस्त साउंड अच्छी। आउ ये मैक्सिमम 4 घंटा 5 घंटा बाजो। आपण जदि परचेज कर पोर्टेबल स्पीकर तो दरकार ताले बड़ मगे दियो। आप प्राइस यदि अधिका अच्छी ऑफर टाइम रे किणिले सुविधा
आउ जदि ऑफर बिना ऑफर किणे तो 5700 समथिंग पड़ो ये पड़ो से 2500 भितर 2500-2700 भितर पड़ो आ ऑफर टाइम रे कमी जाए रेट दुटा ये रेट कमी ये भी रेट कमी जाए आपड़ देखो आपड़ जब बजेट अच्छी आप से अनुसार किणवे किंतु ये पूरा हाफ पड़े किसी हेनी पानी भितर भी पड़े दुटा वाटर प्रूफ मुझे तो सप भितर अच्छी ना आपको पानी रे पकई चेक कर दी था आपड़ भी अलग वीडियो देखिपारे हिंदी चैनल मानक से पानी तो पकई चेक कर ये तो फुल वाटर प्रूफ किसी हबार ना आप आराम से चल पारे मुझे दुटा परचेज करी एकाथरक आसाला सेम टाइम रे दीपावली ऑफर थिला आप देखो आपको जोटा भल लगे आप से अनुसार आने आपड़ जब कौन प्रोब्लेम अच्छे मत मेसेज करें तार निश्चित आंसर देवी ये ट्रिब्यूट भल जेबीएल को टक्कर देला भाया ये साउंड दुटा आउ बढ़िया कैप्सूल पूरा हार्ड प्लास्टिक अच्छी ओजन वेट अच्छी यार मैक्सिमम 500-700 ग्राम हो ये अच्छी से 400 प्लस हम आउ देखो आपको जब वीडियो भल लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे चलते टे साउंड शुणा थैंक यू देख आपको जोटा भल लगे आप परचेस करेंगे रात भी बजेला बेले यहाँ इंडिकेटर लाइट पूरा बढ़िया शो लगुच देख ये जो साउंड प्रोटा टूटा ट्रिबिटर ये इक्वलाइजर मोड देखे केमती साउंड हो देख तो तेरे सपनों के रंग में ढला तेरी उंगली पकड़ के चला ममता ये इक्वलाइजर ऑन कला माने व्हाइट ये ब्लू लाइट पूरा ये विजिबल होची आमर यहाँ हूँ बास मोड है एक्सट्रा बास ऑन हो तार लाइट ब्लिंक कर आपको जब भल लगुच आप देखु आप प्राइस अनुसार आप चॉइस करेंगे कौटा कौन आड़िया तो किए रिव्यूज दौना फास्ट टाइम रिव्यूज आ गोटे अच्छी बोट्स सोनर स्पीकर से रिव्यूज आनी बर्तमान रिव्यूज करनी थोड़ी करके आपको देखेबी आपको जब वीडियो भल लगे लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करें धन्यवाद जय जगन्नाथ।